अगर आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है तो ये सिर्फ मौसम का फॉल्ट नहीं है। हर पेरेंट की विश होती है कि मेरा बच्चा हेल्दी रहे, पर हम उन छोटे छोटे साइंस को इग्नोर कर देते हैं जो सिग्नल देता है कि बच्चे की इम्यूनिटी वीक है। साइन नंबर 1, फ्रीक्वेंट कोल्ड एंड कॉफ। हर 20-25 दिन में बच्चा बीमार पड़ जाता है। साइन नंबर 2, स्किन इश्यूज, यानी कि रिकरेंट रैशेस होना, ड्राई स्किन होना या एलर्जीज होना। ये क्लियर इंडिकेशन है कि बच्चे का डिफेंस मैकेनिज्म डिस्टर्ब हो चुका है। एंड साइन नंबर 3, लो एनर्जी एंड पुअर एपेटाइट। बच्चा थका थका महसूस करता है और खाने में बहुत ज़्यादा कम इंटरेस्ट होता है। इसमें एज पेरेंट्स हमें ध्यान देने की बहुत ज़्यादा